क्या बात है भैया, वोल्टास का इतना स्टॉक लेके आ गए आप यहाँ पर। बिल्कुल भैया, वोल्टास का आपको 150 से प्लस एसी है इस टाइम हमारे पास। अच्छा जी। हाँ जी। और बात करें भैया जैसे इसमें 3 स्टार 4 स्टार 5 सारी वैरायटी मिल जाएगी। सारी 1 टन 3 स्टार 5 स्टार, 1.5 टन 3 स्टार 5 स्टार, 2 टन 3 स्टार 5 स्टार। क्या बात है। सारी प्राइस रेंज आपको मिल जाएगी। और प्राइस रेंज हमारी स्टार्ट हो जाती है वोल्टास में सिर्फ और सिर्फ 24,000 रुपए से। 24,000 रुपए में आपको 1 टन का वोल्टास का एसी दे देंगे। अच्छा जी। अगर हम बात करें सबसे ज्यादा डिमांडेड एसी जो है वो है 1.5 टन 3 स्टार। ठीक है। वो आज की रेट में मार्केट में 35 से 36,000 रुपए का है। मिलता है। आपकी वीडियो जो लाइक करके आएगा ना सर, उसको ऑफ सीजन का रेट दे देंगे। अच्छा। ऑफ सीजन भी छोड़ो, ये रेट मिलेगा ही नहीं। 365 दिन कहीं नहीं मिलेगा। सिर्फ 28,000 रुपए का 1.5 टन 3 स्टार। अच्छा जी। 32,000 रुपए का 1.5 टन 5 स्टार वोल्टास का एसी विद किट सील्ड पैक कंडीशन। क्या बात है। कंडीशन आप देख ही सकते हो सारे मटेरियल की। कोई भी आप यूनिट देखेंगे सारी की सारी आपको सील्ड पैक मिलेंगी। अरे वाह। हाँ जी, सारी यूनिट आपको सील्ड पैक मिलेंगी। ये देख सकते हो आप, क्या सारी कोई